لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين أما بعد فقد قال مولانا وإمامنا أبو عبد الله الصادق عليه الصلاة والسلام بسم الله الرحمن الرحيم إن ناشعة جعفر بن محمد من عفى بطنه وفرجه واشتد جهاده وعمل لخالقه ورجا ثوابه وخاف عقابه فإذا رأيت أولئك فأولئك شيعة جعفر عليه الصلاة والسلام. حضرات گرامی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم جن سے منسوب ہیں انہیں کتنا جانتے یا پہچانتے ہیں, اس اہم اور خاص موضوع کے تحت آپ کی خدمت میں آج پھر حاضر ہیں امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کی شہادت مظلومانہ کے موقع پر. مسلسل اس مناسبت سے آپ کی خدمت میں حاضر تھے اور آج پھر آپ کی خدمت میں ہیں, جہاں امام علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے شیعوں کی شناخت اور پہچان کے سلسلے میں ایک انتہائی اہم حدیث ارشاد فرمائی ہے. ارشاد گرامی ہے مولا امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کا کہ ہمارے شیعوں کی پہچان کیا ہے. آپ نے پانچ چیزوں میں اپنے شیعوں کی پہچان بتلائی ہے. صحیح معنوں میں یہ پانچ چیزیں جن کے اندر پائی جاتی ہوں گی وہی امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کے سچے اور حقیقی شیعہ ہیں جنہیں واقعی جعفری کہلانے کا حق ہے. وإلا اگر ان میں کوئی ایک صفت نہ ہو یا پانچوں صفتیں نہ ہوں تو یقیناً اور ہرگز ایسا انسان امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کا سچا شیعہ نہیں ہو سکتا ہے اور اپنے آپ کو جعفری اسے کہلانے کا حق بھی نہیں ہے. پہلی صفت اور پہلی شناخت جو امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے شیعہ کے لیے بیان کی ہے وہ یہ ہے, فرماتے ہیں امام علیہ الصلوۃ والسلام وہ کہ جو حلال خور ہو اپنے بطن کو اپنے پیٹ کو حرام سے محفوظ رکھتا ہو. صحیح معنوں میں حرام خوری سے پرہیز کرنے والا ہی امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کا سچا اور حقیقی شیعہ ہے کہ جو اپنے شکم کو اپنے پیٹ کو حرام اشیاء سے محفوظ رکھتا ہو, حرام چیزوں کو نہ کھاتا ہو, حرام چیزوں سے اپنے پیٹ کو پر نہ کرتا ہو, وہ واقعی امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کا شیعہ ہے. وإلا اگر اس کی رعایت نہ کرتا ہو تو وہ امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کا شیعہ کہلانے کا حقدار نہیں ہے. حلال خور ہو یعنی ربا نہ لیتا ہو, سود نہ لیتا ہو, لقمہ حرام نہ کھاتا ہو اور کسی کا مال غصب کر کے اپنا پیٹ نہ بھرتا ہو وغیرہ وغیرہ. آج ہماری سوسائٹی میں بہت ساری ایسی برائیاں ہیں جو باقاعدہ طور پر عام ہو گئی ہیں, جن میں سود خوری بھی ہے کہ جس کے لیے شدید الفاظ میں قرآن اور احادیث میں منع کیا گیا ہے. شدید طریقے سے اور انتہائی سخت لہجے میں, سخت انداز میں قرآن نے, اسلام نے, ائمہ معصومین علیہم الصلاۃ والسلام نے منع فرمایا ہے. سود لینا حرام ہے اور سود دینا بھی حرام ہے. یاد رکھیں, سود لینے والے کے یہاں بھی برکت ختم ہو جاتی ہے, سود دینے والے کے یہاں بھی برکت ختم ہو جاتی ہے. اور ایسا مشاہدے میں بھی ہے, وہ لوگ کہ جو سود لیتے یا دیتے ہیں ان کے یہاں سے برکتیں ختم ہو جاتی ہیں, ان کے گھر کا سکون اور چین رخصت ہو جاتا ہے, ان کی زندگی میں اطمینان نہیں رہ جاتا ہے, ان کے مال میں برکت ختم ہو جاتی ہے, وہ پریشانیوں میں مبتلا رہتے ہیں, وہ مصیبتوں میں ہمیشہ گرفتار رہتے ہیں کہ جو سود لیتے ہیں یعنی رقم معین یا کسی معین چیز کے عوض میں زیادہ مانگتے ہیں, زیادہ لیتے ہیں, یا ایک ایسی رقم کی جو کسی کو مدت معینہ کے لیے دیں اور اس شرط کے ساتھ دیں کہ صاحب جو ہے وہ ہم 100 دے رہے ہیں اور 120 لیں گے, یہ ہے سود. تو سود لینے والا بھی اور سود دینے والا بھی کیا ہے, دونوں حرام خور ہیں. صحیح معنوں میں یہ حرام کھانے والے ہیں, لہذا یہ اپنے آپ کو امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کا شیعہ نہیں کہہ سکتے ہیں. وہ لوگ کہ جو امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کے ماننے والے ہیں وہ ان چیزوں سے دور ہیں, نہ وہ سود لیتے ہیں نہ سود دیتے ہیں. سود لینے والا بھی کیا ہے, حرام خور ہے, اور سود دینے والا بھی حرام خور ہے. وہ کہ جو سود لیتا ہے وہ بھی حرام کھاتا ہے, وہ کہ سود دیتا ہے وہ بھی حرام کھاتا ہے. اس طریقے سے بہت ساری چیزیں جو حرام خوری کی فہرست میں آتی ہیں, وہ لوگ کہ جو حرام خوری کرتے ہیں یا اس کی رعایت نہیں کرتے,
हैं, किसी का माल गस्ब कर लेते हैं, किसी की जो है वो क्या है कोई चीज़ बगैर उसकी इजाज़त के, बगैर मालिक के इज़्न के इस्तेमाल कर लेते, वो सब क्या है, हराम खोर है। अदा इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वो शख्स के जो हराम खोर है, पांच चीज़ों में जो पहचान के लिए शिया के लिए बयान की है कि हमारा शिया जो है वो है कि जिनमें पांच चीज़ें पाई जानी हो चाहिए, उन्हें पहली चीज़ यह है कि वो शिया वो है हकीकी इमाम जाफर सादिक़ अलैहिस्सलाम, हकीकी शिया जाफरी वो है कि जो हलाल खोर हो, जो हलाल ग़ज़ाओं को इस्तेमाल करता हो, जो हलाल चीज़ों को खाता हो, जो चीज़ों से अपनी जो हलाल चीज़ों को अपने बतन में, अपने शिकम में, अपने पेट में जगह देता हो, एक चीज। दूसरी चीज इमाम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि दूसरी चीज यह है कि इमाम फरमाते हैं कि वो शख्स के जो अल्लाह के लिए जो है वो क्या है, अमाल को अंजाम देता है, अल्लाह के लिए, अपने खालिक के लिए, अपने खालिक की रजायत के लिए, अपने खुदा की मर्जी के लिए जो है वह अमाल को अंजाम देता है, यानी अमाल अंजाम देते वक्त और अंजाम देने के बाद, अंजाम देने से उसकी निगाह में सिर्फ रजायत परवरदिगार हो तो वो सच्चा शिया है, वो कि जिसकी निगाह में अल्लाह की मर्जी और अल्लाह की खुशनुदी हो, अमल अंजाम देने से पहले भी, अमल अंजाम देते वक्त भी, और अमल अंजाम देने के इमाम जाफर सादिक़ अलैहिस्सलाम का सच्चा शिया है और वाकई वो जाफरी है। तीसरी चीज, पाक दामन हो, ठीक है, पाक दामन हो, हफीफ हो, गुनाहों से अपने आप को बचाने वाला हो, अपने आप को गुनाहों से दूर रखने वाला हो, अपने आप को गुनाहों से महफूज रखने वाला हो, गुनाहों में मुलव्वे शख्स जो है वो क्या है, इमाम का सच्चा शिया नहीं हो सकता है। पांच चीजों में से तीसरी चीज क्या, पाक दामनी, शिया वो है कि जो पाक दामन हो, शिया वो है कि जो अफीफ है, शिया वो है कि जो अपने जो है वो शर्मगाह को अपनी रखता है, वो है कि जो अपनी शर्मगाह को गुनाहों से महफूज रखता है, वो शिया कि जो अपने आप को गुनाहों से बचाए रखे, वही वाकई शिया है और वो जाफरी कहलाने का हकदार और मुस्तहक है। और जिहाद में सरसख्त हो, क्या है, जिहाद में सरसख्त हो, जो आज हमारे यहाँ क्या है, ज़ाहिरन उसका कोई जो है वो उनवान नहीं पाया जाता है, और रजात खुदा के साथ साथ जब अमल अंजाम दे तो खुदा से ही उम्मीद रखे उसकी जजा की, ठीक है, खुदा से ही जजा की उम्मीद रखे, यानी इंसान जब कोई अमल अंजाम दे रहा हो तो सिर्फ और सिर्फ खुदा से उम्मीद लगाए, लौ लगाए सिर्फ खुदा से, खुदा से उम्मीद होगी इसका जो है वो क्या है, इनाम, इसकी जजा सिर्फ और सिर्फ खुदा की जात से मिलने वाली है, इसका इनाम सिर्फ और सिर्फ खुदा ही दे सकता है, कोई दूसरा नहीं दे सकता, सिर्फ और सिर्फ खुदा से क्या है उम्मीद लगाए जजा और इनाम के सिलसिले में, किसी और से जजा की उम्मीद न करे, जो भी अमल खैर अंजाम दे उसके सिलसिले में खुदा से उम्मीद लगाए। और पांचवी चीज फरमाया कि अज मजाज जो है वो खुदा की मजाजात और उसके अकाब से डरे, अल्लाह की तरफ से जो अकाब तय किए गए हैं बुरे आमाल के ऊपर उससे बंदा डरता रहे, ठीक है, और यही वो चीज़ है कि जो वाकई तौर पर इस इंसान को मोमिन और शिया बनाती है। रवायात में भी है कि वाकई मुसलमान और मोमिन वो है कि जो खौफ और रजा के दरमियान हो, यानी वक्त गुनाह और अंजाम देते वक्त गुनाहों के वो खुदा से क्या है खौफ ज़दा हो, सिर्फ और सिर्फ अकाब इलाही से खौफ खाने वाला हो, अल्लाह के अजाब से डरने वाला हो, और जो वो क्या है रजा भी रखता हो, उम्मीद भी खुदा से रखता हो, इन दोनों के दरमियान खौफ और रजा के दरमियान ज़िंदगी बसर करने वाला वाकई क्या है मोमिन और मुसलमान है। तो पाँच चीज़ें हो गई कि जिनका जो है वो क्या है एक शिया जाफरी के अंदर पाया जाना ज़रूरी है, पांच चीज़ें ऐसी कि जो शियों के अंदर पाई जानी ज़रूरी है, जो इमाम ने बयान फरमाई, इमाम शशम ने फरमाया कि अगर ये पांच चीज़ें हमारे किसी चाहने वाले के अंदर पाई जाती तो हमारा शिया है, वइल्ला फला, और अगर ये चीज़ें नहीं पाई जाती तो हमारा चाहने वाला नहीं है, वो खुद को जाफरी नहीं कहला सकता है, वो खुद को हमारा चाहने वाला और हमारा शिया नहीं कह सकता है, उसे हक नहीं असलन कि वो अपने आप को हमारा शिया कहे, वो कि जिसके अंदर क्या है ये पांच चीज़ें पाई जाएं वही इमाम का सच्चा जो है वो क्या है चाहने वाला है। पहली चीज़ क्या है, हलाल खोर हो, हराम ग़ज़ाओं को हाथ ना लगाता हो, अपने शिकम को हराम से क्या है पूर्ण करता हो। दूसरी चीज़ क्या है कि
पाक दामन हो। तीसरी चीज़ क्या है, रज़ायत खुदा के लिए अमल को अंजाम देता हो। चौथी चीज़ क्या है कि जज़ा और इनाम भी खुदा से ही लौ लगा कर के अंजाम दे। हर अमल के लिए वो खुदा की तरफ ही लौ लगाए कि खुदा ही इनाम और जजा देने वाला। और पांचवी और आखिरी चीज़ कि अल्लाह के खौफ से वो हमेशा लरस्ता रहे, अकाब इलाही अदाब इलाही से हमेशा परवरदिगार आलम से उसकी ज़ात से खौफ ज़दा रहे। अगर ये पांच चीज़ें पाई जाती हैं तो हम सही मानों में इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम के शिया हैं, जाफ़री हैं, उनके चाहने वाले हैं, उनके पैरोकार हैं। अगर नहीं हैं तो इमाम फरमाते हैं कि फिर हमारा ऐसे शख्स से कोई राबिता नहीं है। आइए अल्लाह की बारगाह में दुआ करते हैं महबूद हम सबको इन पांचों चीज़ों के, इन पांचों सिफात का पाबंद करार दे। महबूद इन पांचों चीज़ों का हमारे दरमियान में रहना, हमारे वजूद में रहना लाजमी करार दे। महबूद हमें सही मानों में सच्चा और हकीकी इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम का शिया और पैरोकार करार दे। हमारे आमाल से हमारे इमाम को राज़ी खुशनूद फरमा। हमारे आखिरी इमाम के दहूर में तौजील फरमा। हम सबको उनके मुखलिस आवान और अंसार में शुमार फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। वस्सलामु अलैकुम ورحمة الله وبركاته